हेलो एवरीवन, दिस इज श्रीराम शर्मा, योर बायोलॉजी टीचर एंड वेलकम टू योर प्यारा सा चैनल फिजिक्स ब्रो। बच्चों, आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास 10th आईसीएसई का बायोलॉजी का चैप्टर नंबर 8 सर्कुलेट सिस्टम का लेक्चर नंबर 4। आज के लेक्चर में हम क्या क्या कवर करने वाले हैं? हम लोग कवर करेंगे हार्ट साउंड, पल्स, ब्लड वेसल्स और हेपेटिक पोर्टल सिस्टम। ये सारी चीजें आज के लेक्चर में हम कवर करेंगे। अगर किसी बच्चे का प्रीवियस लेक्चर कोई मिस हो गया है तो उसका लिंक आई बटन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहां पर जाकर आप वो लेक्चर अटेंड कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, आगे बढ़ने से पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। देखो, इस चैनल पर कंप्लीट बायोलॉजी का सिलेबस तो आपको मिलने ही वाला है। इसके अलावा अगर फिजिक्स और केमिस्ट्री के लेक्चर भी आप देखना चाहते हैं वैभव सर के, तो वो सारे लेक्चर की प्लेलिस्ट भी यहां पर अवेलेबल है, जिसमें बहुत सारे चैप्टर सर ने कवर कर रखे हैं। लेकिन फिर भी अगर सर की आप लाइव कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं फिजिक्स ब्रो ऐप पर, तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आप जाइए, लिंक पे क्लिक करिए, फिजिक्स ब्रो ऐप डाउनलोड करिए और वहां से सर का एक अमेजिंग सा लाइव कोर्स अटेंड कर सकते हैं, वहां ज्वाइन कर सकते हैं। और ज्वाइन करने के लिए अगर आप ये श्रीराम कोड का इस्तेमाल करते हैं तो आपको इमीडिएटली 50% ऑफ मिलता है। जी हां, 50% ऑफ मिलेगा आपको। ठीक है मेरे बच्चों, इस लेक्चर में आपको बहुत कुछ मिलने वाला है। लाइव क्लास मिलेगी, रिकॉर्डेड लेक्चर मिलेंगे, टेस्ट होंगे, पूरे के पूरे असाइनमेंट्स मिलेंगे। इसके अलावा प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी मिलेंगे और आप डाउट भी डिस्कशन कर सकते हैं। तो इसको ज्वाइन करने के लिए अभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, लिंक पे क्लिक करिए, ऐप को डाउनलोड करिए और वहां से सर का कोर्स परचेस कीजिए। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं हम। तो बच्चों, आज का पहला टॉपिक है हार्ट साउंड। अरे, हार्ट साउंड भी प्रोड्यूस करता है? जी हां, हार्ट साउंड प्रोड्यूस करता है, वो भी दो साउंड। एक को बोलते हैं लव और एक को बोलते हैं डब। लव डब, लव डब, लव डब, ये दो साउंड होती है। लेकिन ऐसे नहीं आती जैसे मैंने लव डब, ऐसे साउंड नहीं आती। लेकिन साउंड कैसे आती है? ऐसे आती है, लव डब, लव डब, लव डब। मतलब क्या है? लव थोड़ी सी डल साउंड है लेकिन थोड़ी सी लंबी है। डब जो होती है लाउड है लेकिन छोटी सी, ऐसे चलेगा, लव डब, लव डब। समझ में आ रहा है? तो लव डब क्या है? ये दो हार्ट साउंड है जो हार्ट प्रोड्यूस करता है। और लव लंबी है लेकिन डल साउंड है, डब लाउड है लेकिन छोटी सी है। क्लियर हो गया? अब बात आई, ये साउंड प्रोड्यूस कब होती है? देखो, जब हार्ट में वॉल्व जो लगे हैं वो ओपन होंगे तब तो कोई साउंड नहीं आएगी। जैसे ही वो वॉल्व क्लोज होंगे तो साउंड आएगी। अरे भाई, घर के दरवाजे होते हैं, दरवाजे खोलोगे आवाज नहीं आएगी, जैसे ही बंद करोगे, फिर से देखो, दरवाजा खोला कोई आवाज नहीं, बंद करा तो आवाज आई। हमेशा वॉल्व के क्लोज होने पर साउंड आती है, ना कि वॉल्व के ओपन होने पर। ध्यान रखिएगा, साउंड कब प्रोड्यूस होगी? वॉल्व के क्लोज होने पे। अब देखिए, हमारे पास दो तरह के वॉल्व हैं, एक है कस्पिड वॉल्व और एक है सेमी ल्यूनर वॉल्व। कौन कौन से? कस्पिड और सेमी ल्यूनर। तो चलो मैं आपको दिखाता हूं ये कहां पर है। देखिए, ये कौन सा है? 1 सेकेंड बच्चों, ये देखिए, ये कौन सा है? ट्राइकस्पिड वॉल्व। कौन सा मेरे बच्चों? ट्राइकस्पिड वॉल्व। ऐसे ही ये कौन सा है? पल्मोनरी वॉल्व। ऐसे ही ये है आपका मिट्रल, जिसको बाइकस्पिड कहते हैं, और ये है अओर्टिक वॉल्व। अब देखिए, मेरी बात समझिएगा, ट्राइकस्पिड हो चाहे मिट्रल वॉल्व हो, मिट्रल वॉल्व का दूसरा नाम क्या है? जल्दी बताओ मेरे बच्चों, कमेंट बॉक्स में लिख दिया करो फटाफट। मिट्रल वॉल्व का दूसरा नाम क्या है? बाइकस्पिड वॉल्व। बेटा, ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड दोनों को हम कस्पिड वॉल्व या एवी वॉल्व भी कहते हैं। एवी क्यों? ऑरिकुलो वेंट्रिकुलर वॉल्व। क्या बोलते हैं? ऑरिकुलो वेंट्रिकुलर वॉल्व, क्योंकि ऑरिकुल और वेंट्रिकल के मिड में प्रेजेंट होते हैं। ठीक है ना? तो ये देखो, यहां पे प्रेजेंट है कस्पिड वॉल्व। तो जब दोनों कस्पिड वॉल्व, चाहे राइट साइड के हो चाहे लेफ्ट साइड के हो, जब दोनों कस्पिड वॉल्व क्लोज होते हैं, जब दोनों कस्पिड वॉल्व क्लोज होते हैं तो पहली साउंड होती है लव। और जब ये सेमिल्यूनर वॉल्व, जब ये क्लोज होते हैं तो दूसरी साउंड आती है डब। तो लव डब, लव डब कब आ रही है? आपसे पूछेंगे लव साउंड कब प्रोड्यूस होती है? आप बताओगे जब दोनों कस्पिड वॉल्व क्लोज होते हैं। जब दोनों कस्पिड वॉल्व क्लोज होंगे तो फर्स्ट साउंड आएगी, उसका नाम है लव। ठीक है? सेकंड साउंड कब आएगी? डब। जब सेमिल्यूनर वॉल्व जो अओर्टा में और पल्मोनरी आर्टरी में प्रेजेंट होते हैं, जब वो क्लोज होंगे तब सेकंड साउंड आएगी, जिसका नाम है डब। अच्छा, एक स्टेटमेंट आपकी बुक में दे रखा है कि ये वॉल्व क्लोज कब होते हैं। तो देखो, ऑरिकल के जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होंगे, देखो
ये जो ऑरिकल के वेंट्रिकल है जब ये कॉन्ट्रैक्ट होंगे तो ब्लड ऊपर जाएगा। आप इस डायग्राम में देख सकते हो, ये देखो यहां पे देखो, जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है ये खुल जा रहा है, कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है तो ये वाला पल्मोनरी आर्टरी का खुल जा रहा है, ठीक है। जब ये ऑरिकल कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है तो ये देखो कस्पिड वॉल खुल जा रहा है। तो यहां पे देखो ये वाले बाइकस्पिड, ये वाले ट्राइकस्पिड, ये वाले सेमिल्यूनर, और एक यहां पर अंदर की तरफ दे रखा है जिसका नाम है आओर्टिक सेमिल्यूनर वॉल्व, ठीक हो। जैसे ही वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होंगे वॉल्व खुल जाएंगे, और जैसे ही वेंट्रिकल रिलैक्स होगा वॉल्व क्लोज हो जाएंगे। ऐसे ही ये वाले कस्पिड वॉल्व है, ये कस्पिड वॉल्व कब ओपन हुए, मैं दोबारा दिखाता हूं मेरे बच्चों, देखो ये जो कस्पिड वॉल्व है कब ओपन हो रहे हैं, जब ऊपर से ऑरिकल कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है। जब ऑरिकल कॉन्ट्रैक्ट होंगे तब ये वॉल्व ओपन होंगे, और जैसे ऑरिकल रिलैक्स हो जाएंगे ये बंद हो जाएंगे। तो देखो आपसे क्वेश्चन आ सकता है, लव साउंड कब प्रोड्यूस होती है, आपने बोला क्लोजर ऑफ कस्पिड वॉल्व, और क्लोजर ऑफ कस्पिड वॉल्व कब होता है, जब ऑरिकल रिलैक्स होते हैं। ऐसे ही आपसे पूछेंगे डव साउंड कब होती है, आप बताओगे क्लोजर ऑफ सेमिल्यूनर वॉल्व, और क्लोजर ऑफ सेमिल्यूनर वॉल्व कब होता है, जब वेंट्रिकल रिलैक्स होते हैं, ठीक है। क्लियर हो गया, हार्ट साउंड हो गया कंप्लीट, आगे बढ़े। अच्छा, हार्ट साउंड को हम कहां देख सकते हैं, कैसे सुन सकते हैं, स्टेथोस्कोप पता है वो डॉक्टर जो लगाते हैं, मैंने पिछली क्लास में दिखाया था, स्टेथोस्कोप जो कान में लगा के उससे वो सुनते हैं, आपके चेस्ट पे लगा लगा के। क्लियर हो गया, तो हार्ट साउंड टॉपिक हमारा कंप्लीट होता है। अब हम आगे की तरफ बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट क्या है, पल्स। डॉक्टर साहब मुझे बहुत तेज बुखार हो रहा है, मेरी तबीयत ठीक नहीं, डॉक्टर साहब आगे आइए, हाथ दीजिए, और वो तुरंत आपका हाथ लेके ऐसे करके फिंगर रखते हैं, और वो ऐसे करके सुन घड़ी देखते हैं, इधर ऐसे कर घड़ी देखते हैं और ऐसे करके पकड़ लेते हैं और देखते हैं पल्स। ये क्या चेक कर रहे हैं, पल्स, हिंदी में इसको नर्व्स कहते हैं, ठीक है। तो देखिए यहां डायग्राम में भी दिख रहा है, ये देखो पल्स चेक हो रही है, ठीक है ना। तो पल्स है क्या, पहले तो ये समझते हैं। जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट होता है, जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट होता है तो ब्लड कहां जाता है, आर्टरीज में। जैसे ही हार्ट कॉन्ट्रैक्ट होगा ब्लड कहां जाएगा, आर्टरीज में। आर्टरीज इलास्टिक नेचर की होती हैं, तो हार्ट के कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स की वजह से वो उन आर्टरी में भी ब्लिंकिंग होती है, उन आर्टरी में भी क्या होती है, ब्लिंकिंग, और इसी ब्लिंकिंग से पल्स प्रोड्यूस होती है। तो पल्स क्या है, आपके हार्ट के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से जो ब्लड आर्टरीज में गया है उसकी वजह से आर्टरी फैल गई है। तो हार्ट के कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन की वजह से आर्टरी में ब्लिंकिंग होती है, क्योंकि ये इलास्टिक नेचर की होती हैं, और इसी ब्लिंकिंग को हम पल्स कहते हैं। क्या कहते हैं मेरे बच्चों, पल्स। तो जितनी बार हार्ट कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करेगा उतनी बार ये आपकी पल्स जनरेट होगी। आप पल्स काउंट कर लो तो आपकी हार्ट बीट आपको पता लग जाएगी, मतलब जितनी पल्स उतनी हार्ट बीट। अब पॉइंट आता है, इसको हम कहां कहां चेक कर सकते हैं, पल्स को कहां कहां चेक कर सकते हैं। एक तो यहां पे रिस्ट में चेक कर सकते हैं, एक यहाँ पे नेक में चेक कर सकते हैं, फिर ये टेम्पोरल, अरे कोई हार्ड अखरोट चबाओ या कोई भी हार्ड चने चबाओ तो आपको यहाँ पर इस जगह पर ब्लिंकिंग महसूस होती है, ये है टेम्पोरल रीजन, ठीक है। तो रिस्ट हो गया, नेक हो गया, टेम्पोरल रीजन हो गया, यहाँ ये हो गया एल्बो, एल्बो पे भी नर्व्स को चेक कर सकते हैं, पल्स को चेक कर सकते हैं, और नीचे एंकल पे, पैर का जो एंकल होता है, जैसे यहाँ रिस्ट होता है नीचे पैर में एंकल होता है, तो वहां पर टोटल 5 जगह हैं जहां पे हम पल्स को चेक कर सकते हैं। कहां कहां पे, रिस्ट, एल्बो, नेक, टेम्पोरल और नीचे पैर में एंकल, इतनी जगह पर हम पल्स को चेक कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले पल्स, पल्स क्या है, पल्स इज अ अल्टरनेट एक्सपेंशन एंड इलास्टिक recoil of the wall of the artery during ventricular systole। मतलब जब ऑरिकल का वेंट्रिकल सिस्टॉल करेगा तो ब्लड आर्टरीज में जाएगा, उसकी वजह से आर्टरी इलास्टिक नेचर की है, उसकी वजह से आर्टरी में एक्सपेंशन होगा। जैसे ही वो रिलैक्स हो जाएगा, वेंट्रिकल जैसे ही रिलैक्स हो जाएगा, वो जो एक्सपेंडेड पार्ट है वो रिलैक्स हो जाएगा। नहीं आ रहा है समझ में, फिर से बता दूं, देखो हार्ट कॉन्ट्रैक्ट होगा, मैं बना के दिखाता हूं, देखो ऐसे समझो, ये है आपका हार्ट, ठीक, हार्ट का ये वेंट्रिकल है, वेंट्रिकल जैसे कॉन्ट्रैक्ट होगा ब्लड कहां जाएगा, आर्टरीज में, ब्लड कहां जाएगा, आर्टरी में, ठीक है मेरे बच्चों। आर्टरी में जैसे ही ब्लड जाएगा आर्टरी थोड़ा सा एक्सपेंड हो जाएगी मेरे बच्चों, आर्टरी एक्सपेंड हो गई, उसके बाद क्या होगा, ये थोड़ी देर में हार्ट रिलैक्स हो जाएगा तो ये आर्टरी भी रिलैक्स हो जाएगी। जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट होगा तो और आर्टरी एक्सपेंड, और जब हार्ट रिलैक्स होगा तो ये भी अपनी ओरिजिनल फॉर्म में आ जाएगी। तो आर्टरी लगातार ऐसे करती रहती है,
क्यों करती है? क्योंकि हार्ट कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करता है। तो आप ऐसे भी बोल सकते हो, इट इज द ब्लिंकिंग ऑफ आर्टरीज ड्यू टू कॉन्ट्रेक्शन ऑफ हार्ट। कॉन्ट्रेक्शन और रिलैक्सेशन दोनों बोल सकते हैं। इट इज द ब्लिंकिंग ऑफ आर्टरी कॉज ड्यू टू contraction and relaxation of heart. This is called pulse. This blinking is known as pulse. It can be measured at wrist, elbow, temporal, neck and ankle. क्लियर हो गया? और याद रखें, जितनी पल्स उतनी हार्ट बीट। हम पल्स को कैलकुलेट करके हार्ट बीट को भी बता सकते हैं। मेरे ख्याल से इतनी बातें तो आपको क्लियर हो ही गई होंगी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है ब्लड वेसल्स। मेरे बच्चों ध्यान से सुनो, हमारे पास जो ब्लड वेसल्स होती हैं वो होती हैं 3। एक होती है आर्टरी, एक होती है वेन और एक होती है कैपिलरीज। ठीक है, आर्टरी और वेन मेजरली पढ़ना है, कैपिलरीज को थोड़ा सा पढ़ना है, वो मैं आपको थोड़ी देर में दिखाता हूं। पहले हम बात करते हैं आर्टरी और वेन की। देखिए, मान लीजिए ये एक आर्टरी है, ये एक वेन है। मैंने इसको कट करके देखा है, मैं इनका क्रॉस सेक्शन देख रहा हूं। आर्टरी से ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है, वेन से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है। यही तो होता है, आर्टरी से ऑक्सीजनेटेड और वेन से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है। अब ये आर्टरी और वेन का हम क्रॉस सेक्शन दिखाएंगे। देखो, ये आर्टरी, इसको ऐसे कट करा, सामने से देखा तो राउंडेड स्ट्रक्चर दिखाई देगा। तो वही है, एक राउंडेड स्ट्रक्चर आर्टरी का और एक राउंडेड स्ट्रक्चर आपका वेन का, इसे हम बोलते हैं क्रॉस सेक्शन। ये मैं अब आपको दिखाऊंगा। क्या इतनी बात आपकी समझ में आती है? देखिए, अब देखिए, ये जो दिख रहा है ये आर्टरी और वेन का क्रॉस सेक्शन है। ठीक है, आर्टरी को काट के सामने से दिखाया है। तो भाई देखो, ये आर्टरी है, समझते हैं आर्टरी के बारे में। आर्टरी और वेन में 3 लेयर्स होती हैं, एक बाहर वाली, एक मिड वाली और एक इनर साइड की। आउटर लेयर, मिडिल लेयर और इनर लेयर। तो देखो, ये आउटर लेयर है, इसका नाम होता है ट्यूनिका एडवेंटिशिया, लेकिन आपकी बुक में इसका नाम ट्यूनिका एक्सटर्ना दे रखा है। क्या नाम दे रखा है बेटा? आप बताओगे। उसका नाम दे रखा है ट्यूनिका एक्सटर्ना। ट्यूनिका एक्सटर्ना का मतलब आउटर लेयर, पहली चीज। उसके बाद बात करते हैं मिडिल लेयर की, इसका नाम है ट्यूनिका मीडिया, और जो अंदर की तरफ इसका नाम है ट्यूनिका इंटरना। ट्यूनिका एक्सटर्ना, ट्यूनिका मीडिया, ट्यूनिका इंटरना, ये 3 लेयर्स होती हैं। दोनों में होती हैं, आर्टरी में भी और वेन में भी। तो डिफरेंस क्या है दोनों में? देखो, इसकी मिडिल लेयर में यहां पर मसल्स होती हैं। क्या होती हैं मेरे बच्चों? मसल्स होती हैं। ठीक, इसको मैं ठीक कर देता हूं। ये देखिए, यहां पे क्या होती है मेरे बच्चे? मसल्स होती हैं। कौन सी लेयर में होती है? ट्यूनिका मीडिया में। ये मसल लेयर या ट्यूनिका मीडिया जितनी ज्यादा थिक होगी, क्या चाहिए मेरे बच्चों? ये जो लेयर है ये जितनी ज्यादा थिक होगी उतना ही अंदर का ल्यूमेन नैरो हो जाएगा। ठीक है, ये देखो, इसकी थिक है तो ल्यूमेन नैरो हो गया, इसकी थिन है, ये देखो थिन है, तो इसका ल्यूमेन वाइड हो गया। अब बात आती है, ये ल्यूमेन क्या होता है? चलो, बहुत बच्चों को ल्यूमेन नहीं समझ में आ रहा होगा, मैं बताता हूं। पेन होता है, पेन में खाली जगह होती है जिसमें हम रिफिल डालते हैं, तो वो जो खाली जगह है उसको हम ल्यूमेन कहते हैं। पाइप होता है, पानी लगाने वाला पाइप, तो पाइप का जो अंदर हॉलो पार्ट होता है जिसमें से पानी जा रहा होता है, वाटर जा रहा होता है, तो उस पार्ट को हम बोलते हैं ल्यूमेन। क्लियर हो गया? तो क्या देख रहे हैं? आर्टरी और वेन का क्रॉस सेक्शन। इसमें कितनी लेयर देख रहे हैं? 3 लेयर, एक्सटर्ना, मीडिया, इंटरना, और सबके आगे ट्यूनिका लगा दो, ट्यूनिका एक्सटर्ना, ट्यूनिका मीडिया, ट्यूनिका इंटरना, ये 3 लेयर्स होती हैं। ठीक है, अब क्या देखेंगे आप कि इन तीनों में से जो मिडिल लेयर है ट्यूनिका मीडिया, उसके अंदर मसल्स हैं। जितनी मोटी होगी मीडिया, याद रखें, ट्यूनिका मीडिया जितनी मोटी उतना ल्यूमेन नैरो, मतलब ल्यूमेन कम हो जाएगा, और जितना ट्यूनिका मीडिया पतली उतना ल्यूमेन वाइड। ठीक है, तो एक बात समझ में आ गई, आर्टरी का ल्यूमेन नैरो है क्योंकि मीडिया मोटी है, मतलब थिक है, और वेन का ल्यूमेन जो है वो कैसा है? जो वेन है उसका ल्यूमेन वाइड है। रीजन, उसकी जो मिडिल लेयर है ट्यूनिका मीडिया वो थिन है। अब इन ल्यूमेन का क्या मतलब है? अगर ल्यूमेन नैरो होगा तो ब्लड ज्यादा प्रेशर से फ्लो होगा, और ल्यूमेन अगर वाइड है तो ब्लड कम प्रेशर से फ्लो होगा कंपैरेटिवली। तो आर्टरी से ब्लड ज्यादा प्रेशर से जाता है और वेन में कम प्रेशर से जाता है। ठीक है, अब सोचो, आपने एक बॉल फेंकी ऊपर की तरफ,
ज्यादा प्रेशर से और एक फेंकी हल्के से, तो कौन सी बॉल के नीचे वापस गिरने के चांस ज्यादा है? अरे समझो, ऐसा नहीं, गिरेंगी तो दोनों। हम छत पर फेंक रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, अपनी बॉल को छत पर फेंक रहे हैं, ठीक है। अगर आपने बॉल को बहुत ज्यादा प्रेशर से फेंका, एक, दूसरा कम प्रेशर से फेंका, तो जब कम प्रेशर से फेंकेंगे तो उस बॉल के छत पर पहुंचने के और नीचे आने के चांस कम हो जाएंगे, नीचे आने के चांस बढ़ जाएंगे, छत पर पहुंचने के चांस कम रह जाएंगे। लेकिन अगर आपने ज्यादा प्रेशर से फेंका तो बॉल छत तक पहुंच जाएगी। वैसे ही यहाँ है, हमारे हार्ट को बॉडी के पूरे पार्ट में हर जगह पर ब्लड को पंप करना होता है। अगर ब्लड ज्यादा प्रेशर से जाएगा, अगर ब्लड ज्यादा प्रेशर से जाएगा तो उसके बैक फ्लो के चांस कम है, और ब्लड अगर कम प्रेशर से जाएगा तो बैक फ्लो के चांस ज्यादा है। तो बैक फ्लो को रोकने के लिए कौन जिम्मेदार होता है? याद करो, वॉल्व। बताया था मैंने, क्वेश्चन कराया था, वॉल्व का रोल बैक फ्लो से बचाना और ब्लड का यूनिडायरेक्शनल फ्लो कराना। किसका काम है? वॉल्व का। तो देखो, ट्यूनिका मीडिया थिक तो ल्यूमेन हो गया नैरो, ब्लड का प्रेशर ज्यादा तो बैक फ्लो के चांस कम, तो वॉल्व की रिक्वायरमेंट भी नहीं है। इसकी देखिए, ट्यूनिका मीडिया पतली तो ल्यूमेन वाइड, ल्यूमेन वाइड हो गया तो ब्लड प्रेशर कम, ब्लड प्रेशर कम तो बैक फ्लो के चांस बढ़ जाएंगे, तो वॉल्व की जरूरत होगी। इतनी बातें समझ में आ गई? पक्का? चलिए अब आगे देखते हैं। मैंने पूछा आर्टरी, तुम किसको ब्लड देते हो? बोले मैं ऑक्सीजनेटेड ब्लड देता हूं ऑर्गन्स को, ठीक है। और वेन से पूछा तुम? बोले मैं डीऑक्सीजनेटेड ब्लड देता हूं, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ले जाता हूं उनसे और हार्ट को देता हूं, ठीक है। तो बच्चों क्या समझ में आया कि जो आर्टरीज होती हैं वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड ले जाएंगी और जो वेन्स होती हैं वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ले जाएंगी। ये गलती ना हो उसका तरीका समझो। देखो, ए से आर्टरी और वी से वेन। ए से आर्टरी, ए से अच्छा, अच्छा बोले तो प्योर और प्योर बोले तो ऑक्सीजनेटेड, ठीक। और वी से वेन, बी से बेकार, बेकार बोले तो इम्प्योर, इम्प्योर बोले तो डीऑक्सीजनेटेड। क्लियर हो गया? तो आर्टरी में ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी होता है और वेन में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी होता है, लेकिन इसके एक्सेप्शन है दोनों के। आर्टरी का एक्सेप्शन है पल्मोनरी आर्टरी और वेन का एक्सेप्शन है पल्मोनरी वेन, ठीक है। पल्मोनरी आर्टरी कहां से निकलती है? हार्ट से, और लंग्स को डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ले जाती है। हम क्या कह रहे थे? ऑक्सीजनेटेड, लेकिन ये इकलौती है जो कि डीऑक्सीजनेटेड लेके जा रही है। वेन सारी की सारी डीऑक्सीजनेटेड लेके जा रही है, लेकिन ये लंग्स से हार्ट में ऑक्सीजनेटेड ब्लड ला रही है। तो ये दोनों क्या हो गए? एक्सेप्शन हो गए। किसके एक्सेप्शन हो गए मेरे बच्चों? आर्टरीज और वेन्स के। क्लियर हो गया? अच्छा, एक चीज और, आर्टरी हार्ट से निकलेगी और लंग्स में एंटर करेगी। कोई भी आर्टरी हो, इसका कोई एक्सेप्शन नहीं है। आर्टरीज हार्ट से निकलेगी ऑर्गन में जाएगी, और वेन ऑर्गन से निकलेगी हार्ट में आएगी। ये बात क्लियर हो रही है? आर्टरी कहां से निकलती है? हार्ट से। कहां एंटर करती है? ऑर्गन में। और वेन ऑर्गन से निकलती है, कहां एंटर करती है? हार्ट। क्लियर हो गई मेरी बात? आगे बढ़ जाऊं मैं? चलिए अब आगे देखते हैं। तो यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। फिर देखिए, आर्टरी इलास्टिक नेचर की होती हैं, लेकिन वेन इलास्टिक नेचर की नहीं होती। चलिए अब इसका हम लोग कंपैरिजन करेंगे। क्या करेंगे मेरे बच्चों? कंपैरिजन करेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो भाई यहां पर लिखे हैं सारे कंपैरिजन। क्या क्या? देखिए, सबसे पहले आर्टरी की बात करते हैं। आर्टरी की जो ट्यूनिका मीडिया है वो कैसी है मेरे बच्चों? आप बताओगे सर वो जो ट्यूनिका मीडिया है वो थिक है। कैसी है? थिक है। जबकि वेन की थिन है, ठीक। अगर थिन होगी तो उसका क्या दिक्कत होगी? अगर ट्यूनिका मीडिया थिन है तो इसका ल्यूमेन कैसा हो जाएगा? वाइड। और अगर थिक है तो ल्यूमेन कैसा हो जाएगा? नैरो। अगर ल्यूमेन नैरो हो गया तो ब्लड प्रेशर कैसा हो जाएगा? हाई। अगर ल्यूमेन कैसा हो गया? नैरो, तो ब्लड प्रेशर ज्यादा हो जाएगा, ब्लड ज्यादा प्रेशर से होगा। और वाइड है तो ब्लड प्रेशर कैसा हो जाएगा? लो। क्लियर हो गया? फिर आपने क्या समझा कि इसमें वॉल्व प्रेजेंट होते, ठीक है। उल्टा लिख दिया है, हाँ यहां पे बच्चों छोटा सा करेक्शन है, उल्टा लिख दिया है। मैं इसको इधर लिख देता हूं। वॉल्व आर्टरीज में नहीं होते। क्यों नहीं होते? क्योंकि ब्लड ज्यादा प्रेशर से जा रहा है। ये ध्यान देने की बात है। ब्लड क्या है? ध्यान से सुन लो। जो आर्टरी है उसमें ज्यादा प्रेशर से ब्लड जा रहा है,
तो वॉल्व की जरूरत वहां पर नहीं है, और वेन में कम प्रेशर से जा रहा है तो वॉल्व की जरूरत है। यहां पे ये गलती है, इसको ठीक करेंगे हम लोग। वॉल्व को इधर लिख देंगे एब्सेंट, इधर लिख देंगे प्रेजेंट। क्लियर होगा? ये छोटी छोटी गलतियां हैं, इसको सुधारना पड़ेगा, कोशिश करेंगे अगली बार ये गलती ना हो। ठीक है, चलिए। उसके बाद कैरी करता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड, लेकिन एक्सेप्शन क्या है? पल्मोनरी आर्टरी। ये क्या करता है? कैरी डीऑक्सीजनेटेड, और उसका एक्सेप्शन क्या है? पल्मोनरी वेन। क्लियर हो गई ना? ये बात सारी बात बता चुका हूं, अभी बताया मैंने। और आर्टरी कहां से अराइज होती है? हार्ट से, और एंटर कहां करती है? ऑर्गन में। वेन कहां से अराइज होती है? ऑर्गन से, और एंटर कहां करती है? हार्ट। क्लियर हो गया? यही तो बताया था। आगे बढ़े, फिर देखिए, ये इलास्टिक नेचर की होती है, ये नॉन इलास्टिक होती है। ठीक है, अगर ये खाली हो गई तो ये इनकी वॉल आपस में कोलैप्स नहीं होंगी। कोलैप्स का मतलब वॉल आपस में चिपकेंगी नहीं। अगर ये आर्टरी खाली होंगी तो इनकी वॉल कोलैप्स नहीं होंगी, लेकिन अगर वेन को खाली हो गई, एम्प्टी हो गई, तो ये कोलैप्स कर जाएगी। तो मेरे ख्याल से ब्लड वेसल समझ में आ गई। तो देखो, हमने भी क्या देखा? आर्टरी और वेन देखी। फटाफट एक रिकैप ले लें। क्या क्या देखा हमने? क्या देखा? इसकी 3 लेयर में से ट्यूनिका मीडिया मोटी, ट्यूनिका मीडिया थिक, तो ल्यूमेन नैरो, ल्यूमेन नैरो तो ब्लड प्रेशर ज्यादा, ब्लड प्रेशर ज्यादा तो बैकफ्लो के चांस कम, तो वॉल्व की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। वॉल्व की रिक्वायरमेंट मेरे बच्चों नहीं होगी। उसके बाद आप क्या बताओगे? आप बताओगे कि ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती हैं, और इसका एक्सेप्शन है पल्मोनरी आर्टरी, वो डीऑक्सीजनेटेड लेके जाता है हार्ट से लंग्स को। ठीक है, हार्ट से आर्टरी निकलती हैं, ऑर्गन में जाती हैं, ऑर्गन से वेन निकलती हैं और हार्ट में आती हैं। फिर ये इलास्टिक नेचर की होती है और एम्प्टी होने पर कोलैप्स नहीं होती। इसका उल्टा इधर है। ठीक, तो ये हमने आर्टरीज समझ ली। अब बात आती है कैपिलरीज की। ये नोट कर लीजिएगा ध्यान से। कैपिलरीज में मसल्स नहीं होती, उसमें एक सिंगल लेयर होती है, और उसका भी नाम होता है एंडोथीलियम। जो कैपिलरीज होती हैं वो सिंगल लेयर्ड होती हैं। कैसी होती है मेरे बच्चों? सिंगल लेयर्ड, और उसका नाम क्या होता है? एंडोथीलियम। बस इतना ही याद रखना है। ठीक है, आगे बढ़े। तो यहां पर हमारा ब्लड वेसल वाला टॉपिक पूरा हुआ। ठीक है, चलिए अब आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। ये क्या है? हिपैटिक पोर्टल सिस्टम। अब हिपैटिक पोर्टल सिस्टम का रोल क्या है? देखो, पहले तो हम समझते हैं हिपैटिक पोर्टल सिस्टम है क्या, रोल तो बाद में समझेंगे। ठीक, चलिए देखिए, बहुत सारे ऑर्गन्स होते हैं, हर एक ऑर्गन अपना ब्लड किसको देता है? मैंने पूछा अपनी बॉडी के जितने भी ऑर्गन है, मैंने उनसे बात करी, अरे भाई ऑर्गन तुम बताओ अपना डीऑक्सीजनेटेड ब्लड किसको देते हो? तो ये ऑर्गन बोले हम अपना डीऑक्सीजनेटेड ब्लड हार्ट को देते हैं। क्यों? क्योंकि वो इस ब्लड को लंग्स को देता है और प्योर करा के हमें वापस कर देता है। लेकिन कुछ ऑर्गन ऐसे हैं जिन्हें हार्ट पर ट्रस्ट नहीं है, जैसे स्टमक, जैसे लार्ज इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन। इस तरह के कुछ ऑर्गन है हमारी बॉडी में जिनको हार्ट पर भरोसा नहीं है। वो अपना ब्लड हार्ट को नहीं देते। वो कहते हैं पता लगा हमने हार्ट को ब्लड दे दिया, ये ले गया और हमें वापस नहीं करे, तो फिर लिवर बोला डोंट वरी, तुम मुझ पे तो ट्रस्ट कर सकते हो। बोले हाँ, हम तुम पे लिवर भैया ट्रस्ट करते हैं, तो हम अपना ब्लड तुम्हें दे देंगे, तुम प्योर करा के हमें दे देना। बात समझ में आ गई? बॉडी के जितने भी ऑर्गन है वो अपना डीऑक्सीजनेटेड ब्लड किसको देते हैं? हार्ट को। लेकिन कुछ ऑर्गन है जैसे स्टमक, लार्ज इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन, स्प्लीन, ये वो ऑर्गन है जो अपना ब्लड डायरेक्ट हार्ट को नहीं देते, वो अपना ब्लड देते हैं लिवर को, फिर लिवर अपना और इन सब का ब्लड हार्ट को दे देता है। ठीक है, तो ये जो सिस्टम बन रहा है इसे बोलते हैं पोर्टल सिस्टम। बना के थोड़ा सा दिखाता हूं। ठीक है, अरे ये पीछे आ गया, देखो आपको पढ़ाने में खो गए, पीछे का दिखाई नहीं। आगे बढ़ते हैं। देखो सपोज करो ये है आपका लिवर, देखो लिवर दिख गया आपको? नहीं दिख गया? देखिए ये है आपका लिवर। बहुत सारे ऑर्गन्स हैं, कई सारे ऑर्गन्स हैं, जैसे मान लो ये स्मॉल इंटेस्टाइन है, ये लार्ज इंटेस्टाइन है, ये स्टमक है। ये बोले मैं अपना ब्लड तो भाई इसको नहीं दूंगा, किसको? हार्ट को। इन सब ने अपना ब्लड वेन के थ्रू दिया लिवर को। जिस वेन के थ्रू दिया उसका नाम है हिपैटिक पोर्टल वेन। क्या नाम है मेरे बच्चों? हिपैटिक पोर्टल वेन। इन सब का ब्लड कहाँ गया? हार्ट के पास। जब सबका ब्लड हार्ट के पास आ जाता है तो हार्ट इनका ब्लड और अपना ब्लड हिपैटिक वेन के थ्रू
कौन सी वेन है ये? हेपेटिक वेन के थ्रू इंफीरियर वेना कावा में पहुंचा देता है। किस में पहुंचा देता है? इंफीरियर वेना कावा, या इसका दूसरा नाम क्या पढ़ाया था? पोस्ट केबल। पोस्ट केबल को दे देता है। फिर ये पोस्ट केबल कहाँ ओपन हो जाती है? आप बताओगे। ये पोस्ट केबल ओपन होती है हार्ट में। कहाँ ओपन होती है? हार्ट। ठीक है, तो ये बात क्लियर हुई। तो ब्लड कहाँ से कहाँ जा रहा है? कुछ ऑर्गन हैं जो अपना ब्लड हार्ट को डायरेक्ट नहीं देते, वो एक पोर्टल ऑर्गन को देते हैं। अगर ये पोर्टल ऑर्गन लिवर होता है तो इस सिस्टम को हेपेटिक पोर्टल सिस्टम कहते हैं। अभी तो 10th है, आगे आप पढ़ोगे रीनल पोर्टल सिस्टम, हाइपोफाइसियल पोर्टल सिस्टम। वहां पे पोर्टल ऑर्गन किडनी और पिट्यूटरी ग्लैंड होते हैं, तो वो अभी आपको नहीं पढ़ना है। फिलहाल यहाँ पे देखिए, अगर लिवर एक पोर्टल ऑर्गन है जिसमें कई ऑर्गन अपना ब्लड पहुंचाते हैं, तो इसको हम हेपेटिक पोर्टल सिस्टम कहते हैं। आपको क्या याद रखना है? आपको याद रखना है इन ऑर्गन का डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लिवर में कौन सी ब्लड वेसल से आता है? आप बताओगे हेपेटिक पोर्टल वेन से। किससे आता है? हेपेटिक पोर्टल वेन से। दूसरा क्वेश्चन, लिवर अपना और इनका ब्लड हार्ट में कैसे पहुंचाता है? तो आप बताओगे हेपेटिक वेन की हेल्प से पोस्ट केबल को देता है, जिसको इंफीरियर वेना कावा कहते हैं, और जब वो हार्ट में सबका ब्लड ले जाएगी तो इन सबका ब्लड भी पहुंचा देगी। क्लियर हो गया? आगे बढ़े। चलिए अब इसको मैं यहां दिखाता हूं। देखिए, ये है आपका हार्ट। ये क्या है मेरे बच्चों? हार्ट। ब्रेन बोला हार्ट मुझे डायरेक्ट ब्लड देता है और मैं भी हार्ट को डायरेक्ट ब्लड देता हूं। ठीक, फिर दूसरा, एक ये ऑर्गन है, इसका नाम है किडनी। किडनी बोली हार्ट मुझे डायरेक्ट प्योर ब्लड देता है, मैं अपना इम्प्योर ब्लड हार्ट को डायरेक्ट दे देता हूं। लेकिन ये स्टमक, ये इंटेस्टाइन लार्ज वाली, ये इंटेस्टाइन स्मॉल वाली, ये अपना ब्लड हार्ट को डायरेक्ट नहीं दे रहे हैं। ये लोग अपना ब्लड किसको दे रहे हैं? लिवर को। फिर जब लिवर का ब्लड जाएगा तो ये भी पहुंच जाएगा हार्ट में, इंफीरियर वेना कावा से होते हुए। चलिए अब इसको यहां देख लेते हैं। देखो क्या हुआ। सबसे पहले क्या बता रहे कि कुछ ऑर्गन हैं जैसे स्टमक और इंटेस्टाइन, इनकी जो वेन्स होती हैं वो डायरेक्ट हार्ट की पोस्टीरियर वेना कावा को ब्लड नहीं देती। ठीक है, ये क्या करती हैं? ये पहले एंटर करती हैं लिवर में। किसके थ्रू? हेपेटिक पोर्टल वेन के थ्रू। फिर वहां से एक वेन निकलती है जिसका नाम है हेपेटिक वेन, और वो हेपेटिक वेन इंफीरियर वेना कावा में ब्लड को पहुंचाती है। क्यों पहुंचाती है? क्योंकि हार्ट ये ब्लड लंग्स को दे सकता है, लंग्स उसको प्योर करके वापस कर सकता है। क्लियर हो गई बात? आगे बढ़े। चलिए अब हम क्या समझेंगे? अब हम समझेंगे हेपेटिक पोर्टल सिस्टम का रोल क्या है। चलिए भाई देख लेते हैं हेपेटिक पोर्टल सिस्टम का यूटिलिटी क्या है, उसका रोल क्या है। तो भाई सबसे पहले दर्शन कर लीजिए लिवर महाराज के। लिवर वो ऑर्गन है जिसका दूसरा नाम हीपर होता है, इसीलिए सिस्टम का नाम हेपेटिक पोर्टल सिस्टम है। देखो, फिर मैंने पूछा अरे भाई स्टमक, एक बात बताओ, ऐसा तो नहीं हो सकता कि इतने साल हो गए तुम्हें इस बॉडी के अंदर रहते हुए तुम्हें हार्ट पे भरोसा नहीं हुआ, लेकिन तुम अभी भी अपना ब्लड लिवर को दे रहे हो, डायरेक्ट हार्ट को नहीं दे रहे हो, ऐसा क्यों? तो ये ऑर्गन बोले देखो, हमारे पास डाइजेस्टेड एब्जॉर्ब फूड है। हमारे पास क्या है? डाइजेस्टेड एब्जॉर्ब फूड। अगर हमने अपना ब्लड लिवर की जगह हार्ट को दे दिया तो हमारा वो जो फूड है डाइजेस्टेड वाला, वो हार्ट के पास पहुंच जाएगा और हार्ट पूरी बॉडी में उसको डिस्ट्रीब्यूट कर देगा। तो बोले, तो हमने कहा ये तो अच्छी बात है, ये तो होना ही चाहिए। बोले नहीं, अब सोचो ऐसा नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? ये कहते हैं कि हम क्या करते हैं, हम उसको पहले लिवर को देते हैं। लिवर देख लेता है कितनी डिमांड है पूरी बॉडी को, उतना फूड देता है बॉडी की सेल्स को और बाकी का स्टोर करके रख लेता है। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे पापा को सैलरी मिली, पापा ने सारी सैलरी तुम लोगों में बांट दी तो तुम लोग सब उड़ा लोगे पैसा। ठीक, उन्हें क्या करना है? उन्हें उस पैसे को बैंक में रखना है और उतना ही पैसा बैंक से निकालना है जितनी की आपको जरूरत है। वरना क्या होगा, जब कोरोना आएगा, लॉकडाउन लग जाएगा, पैसा नहीं होगा, तब घर कैसे चलेगा? तब उसी बैंक से ही तो चलेगा। जैसे जब तुम फास्ट रखते हो तो उन दिनों खाना नहीं खाते, अगर सोचो फास्ट रखा, खाना नहीं खाया, एनर्जी नहीं मिलेगी, तो क्या उन दिनों तुम सांस नहीं लोगे? दिल धड़कना बंद कर देगा,
या फिर आप चलोगे फिरोगे नहीं, या आंखें नहीं खोलोगे तो पड़े रहोगे भाई, ऐसे ऐसे तो नहीं करोगे ना। तो वो एनर्जी कहां से, खाना तो तुम खा नहीं रहे, एनर्जी कहां से आएगी, तनख्वाह तो तुम्हें मिल नहीं रही है, तो घर का खर्चा कैसे चलेगा, बैंक से। लिवर बैंक है। लिवर क्या करता है, फूड को स्टोर करके रखता है, जरूरत पड़ने पर, फास्टिंग के केस पर, मम्मी गुस्सा हुई खाना नहीं मिला तब आपकी हेल्प करने के लिए। तो इनकी बात फिर से समझते हैं। स्टमक और इंटेस्टाइन बोले मेरे पास डाइजेस्टेड फूड है, मैं उस फूड को लिवर के पास भेजता हूं, लिवर अपने को उसको स्टोर कर लेता है ग्लाइकोजन की फॉर्म में, जितनी जरूरत होती है उतना ही हार्ट के पास भेजता है फूड, और सभी सेल्स तक पहुंच जाता है, उससे एनर्जी बना ली जाती है। तो कितनी बड़ी यूटिलिटी होगी पोर्टल सिस्टम की, अगर ऐसा ना हो तो कभी फूड का स्टोरेज हो ही ना, सब लॉस हो जाएगा। तो देखो क्या है, फूड एब्जॉर्ब बाय स्टमक एंड इंटेस्टाइन इज फर्स्ट ब्रॉट टू द लिवर। जो फूड एब्जॉर्ब हुआ है स्टमक और इंटेस्टाइन से, उसको पहले कहां पहुंचाना है, लिवर। ठीक। फूड स्टोर इन लिवर, लिवर में फूड स्टोर हो जाएगा, फिर लिवर रेगुलेट करेगा क्वांटिटी ऑफ न्यूट्रिएंट्स फ्लोइंग इनटू द ब्लड। लिवर डिसाइड करेगा कि कितनी क्वांटिटी फूड की जानी चाहिए। उसके बाद जितना भी एक्सेस शुगर है उसको स्टोर कर लिया जाएगा ग्लाइकोजन की फॉर्म में। ये याद रखना, ग्लाइकोजन की फॉर्म में फूड स्टोर होता है। इसके अलावा लिवर डिटॉक्सिफिकेशन भी करता है। फूड के साथ साथ कई हार्मफुल टॉक्सिक सब्सटेंस भी बॉडी के अंदर आ जाते हैं, उनको भी तो बॉडी से निकालना है, उसको भी निकालने में लिवर ही हेल्प करता है। तो आई होप आपको ये सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। अब कुछ क्वेश्चंस हैं जो आपके काम में आ सकते हैं। ठीक है, जैसे लिवर को प्योर ब्लड कौन देगा, है ना, लिवर से इम्प्योर ब्लड कौन ले जाएगा। ऐसे किडनीज के रिस्पेक्ट में क्वेश्चन आता है कि किडनी को प्योर ब्लड कौन देगा, किडनी से इम्प्योर ब्लड कौन ले जाएगा। तो ये 4 क्वेश्चन हैं जो आज हम लोग देखेंगे, ऑब्जेक्टिव की तरह हैं, मतलब मैं आपको ऑप्शंस दूंगा, उसके अकॉर्डिंग सोच के बताना है। ठीक है, एक्सप्लेन भी करूंगा, चिंता ना करो। देखिए भाई, क्वेश्चन, डैश कैरी ऑक्सीजनेटेड ब्लड टू द लिवर। ठीक है, कौन है जो लिवर को ऑक्सीजनेटेड ब्लड देता है, कौन है जो लिवर को ऑक्सीजनेटेड ब्लड देता है। तो आप क्या बताओगे, आप क्या बताओगे, ऑप्शन देख लो। हेपेटिक आर्टरी, सॉरी, हेपेटिक आर्टरी ऐसा करेगी, हेपेटिक वेन ऐसा करेगी, रीनल आर्टरी करेगी, रीनल वेन करेगी, है ना मेरे बच्चों। अब देखो पहला क्वेश्चन क्या है कि इन चारों में से कौन है जो लिवर को ऑक्सीजनेटेड ब्लड पहुंचाए। तो देखो, लिवर का नाम कभी भी आ जाए, लिवर का नाम कभी भी आ जाए तो समझ लेना हेपेटिक वर्ड लिखा होना चाहिए। हेपेटिक वर्ड लिखा है तो समझ लो लिवर की बात हो रही है, रीनल वर्ड लिखा है तो किडनी की बात हो रही है। ठीक है, हेपेटिक वर्ड है तो क्या है, लिवर की बात, और रीनल लिखा है तो समझ लो किडनी की बात। तो और दूसरा आपको भी क्या बताया था, मैंने बताया था कि ए से आर्टरी, ए से अच्छा बोले तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड, और वी से वेन, वी से बेकार मतलब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। अब तो मेरे बच्चों आंसर समझ में आ गया होगा कि कौन है जो लिवर को कैरी, लिवर के लिए ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करता है। ठीक है, जल्दी से सोच के बताओ आंसर, कमेंट बॉक्स में लिखो। ठीक है, मैं बताता हूं, आंसर है हेपेटिक आर्टरी। हेपेटिक मतलब लिवर से रिलेटेड है, आर्टरी अच्छा ब्लड मतलब ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके जाएगी। और अगर यही क्वेश्चन ये आ जाता कि कौन है जो लिवर से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके आएगी, कैरी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम द लिवर, तो आंसर क्या होता, ये वाला होता। तो आंसर क्या होता है, हेपेटिक वेन। क्वेश्चन समझ में आ गया। हार्ट को ऑक्सीजनेटेड ब्लड कौन दे रहा है, हेपेटिक आर्टरी, लेके कौन जा रहा है हार्ट से, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, तो हो जाएगा वेन। क्लियर हो गया मेरे बच्चों। चलिए, कैरी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम द लिवर, लिवर से डीऑक्सीजनेटेड कौन लेके जाएगा, तो आंसर क्या होना चाहिए मेरे बच्चों, हेपेटिक वेन। उसी एक में मैंने सारे समझा दिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन, कौन है जो किडनी को ऑक्सीजनेटेड ब्लड देगा। तो देखो बताओ, अब बताओ जल्दी से क्या आंसर होगा, रीनल आर्टरी। रीनल मतलब किडनी, आर्टरी मतलब ऑक्सीजनेटेड ब्लड। ठीक है, क्लियर हो गया मेरे बच्चों। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अब ऐसे यहां पे देख लेते हैं कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड किडनी से कौन ले जाएगा। तो आप क्या बताओगे, जल्दी बताओ मेरे बच्चों, आप बताओगे रीनल वेन। क्लियर हो गया बच्चों? ये जितना भी हमने आज पढ़ा है इस सब के पीडीएफ नोट्स आपको आपकी फिजिक्स ब्रो ऐप में मिल जाएंगे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। वहां पे क्लिक करिए, ऐप को डाउनलोड करिए और ये नोट्स वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। ऑफलाइन डाउनलोड का ऑप्शन आता है स्टडी मटेरियल में, वहां से सब कुछ मिल जाएगा। अच्छा एक चीज और, सिर्फ बायो का ही नहीं, फिजिक्स केमिस्ट्री और जो भी सब्जेक्ट उसमें दे रखे हैं सबका मिलेगा। तो डोंट वरी, ये सारे नोट्स आपको मिलने वाले हैं आपके फिजिक्स ब्रो अपनी ऐप में। ठीक है, तो मेरे ख्याल से यहां तक आपको पूरा लेक्चर समझ में आ गया होगा। अगर कोई डाउट हो तो बताएं बच्चों। प्लीज आप कमेंट में ये भी लिखा करिए कि सर ये चीज थोड़ा सा अगर आप इंप्रूव कर दे तो हमारी हेल्प हो जाएगी। बच्चों मैं आपकी हेल्प के लिए ही हूँ, आप कमेंट में बताइए सर मुझे ये जरूरत है, मैं उसको पूरा करने का पूरी कोशिश करूँगा। ठीक है मेरे बच्चों, तो आज इतना ही, इसके आगे नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। टिल देन थैंक यू सो मच बच्चों, बाय बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस डे, बाय बाय। और अगले लेक्चर के लिए आप आई बटन पे क्लिक कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे चेकआउट कर सकते हैं, वहां पर इसकी पूरी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी। ठीक है, थैंक यू सो मच बच्चों, बाय बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस डे, बाय बाय।